अहमदाबाद में अवैध अतिक्रमण के खिलाफ प्रशासन पूरी तरह से चौकस है और लगातार कार्रवाई कर रहा है। इसी कड़ी में प्रशासन के बुलडोजर ने 2.5 लाख वर्ग मीटर में मौजूद अवैध अतिक्रमण को लगभग पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया है। आइए सुनते हैं इसको लेकर और क्या कुछ जानकारी सामने आई है। कल से जो चंडोला इंसनपुर पुलिस विस्तार में जो चंडोला तालाब है, वहाँ पे फेज़ 2 का डिमोलिशन जब चालू हुआ, इसमें ऑलमोस्ट 2.5 लाख स्क्वायर मीटर जितना एरिया कल क्लियर करने में आया है। ऑलमोस्ट जितना डिमोलिशन करना था उसमें से 99.9% डिमोलिशन कंप्लीट हो गया। थोड़े से धार्मिक जो स्ट्रक्चर्स हैं उनको इज्जत के साथ हटाने की कार्रवाई अभी चालू है। लोगों के लिए कल एक अफवाह रही थी सर, तो क्या मैसेज? नहीं, हम सभी लोगों से ये अपील करते हैं कि किसी तरह की अफवाहों पर ध्यान नहीं दें। जितने भी गैर कायदेसर मकान बने हुए हैं उसमें जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की पॉलिसी है उसके अकॉर्डिंग जिनको मकान देने थे उन सबके फॉर्म कलेक्ट किए गए, उसमें योग्य कार्रवाई म्यूनसिपल कॉरपोरेशन द्वारा की जाएगी। इसके अलावा ये चंडोला जो तालाब है वो एक तालाब है और उसमें डूब क्षेत्र के अंदर जितने भी अवैध अतिक्रमण करने में आए हैं वो सब माननीय उच्चतम न्यायालय के जो आदेश है वो और हाईकोर्ट के सुपरविजन में सभी को क्लियर किया जा रहा है। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें PunjabKesari.com। साथ ही कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दें।